अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी दोस्तों, मैसी तो फोर्ड को ट्राला अगे टुरया कोई नहीं और लोडिंग कर छड़ी पूरी। इत्थे ही तारां तूरां पा के फिर इन कढ़दे हैं। एक ट्रैक्टर होर लैके आ गए बाई लार्स, इनू भी पिछे लावांगे। अगर तो तिना ट्रैक्टरां नाल निकलेगा तो ठीक है, ट्राला थोड़ा फस गया, नहीं निकलेगा तो फिर चौथा ट्रैक्टर भी लियावांगे और इन बाहर कढ़ांगे।